Very good morning, children. Welcome to the psychology classroom. I just hope you all are studying properly and working toward your studies. I just expect from you all that you all are solving the objective type question more and more as I am discussing with you. Okay, so we are solving the objective type question. I just hope aap mere sath objective type question solve kar rahe honge. We are discussing the objective type question from chapter 2nd. Chapter 2nd se hum log discuss kar rahe hain. Where I had discussed with you, I think around the 41 question. 41 question maine aap sabhi se discuss kar liya hai. Now moving toward to the next question. Next question ki taraf badhenge hum log. Next question means next objective type questions. Okay? Here today in this video I will discuss with you the objective type question both from chapter 1 and chapter 2. Chapter 1 or chapter 2 dono se discuss karenge. So sabse pehle chapter 2 se discuss kar lete hain. These are the question which I am going to discuss with you. These are the MCQs. Okay, so the first question is, board is visible to you and what I am writing that is also visible to you. Which of the following characteristics determine someone who Which of the following characteristics determine someone who, according to Maslow, is self-actualized. Write down the question. So which of the following characteristics determine or describe someone who according to Maslow is self-actualized. Now I am going to give you the option and in that option आपको ये बताना है कि कौन सा ऐसा characteristic है जो describe करता है मैस्लो के according कि वो self actualized है. So the options are कि creativity, option B confidence, option C spontaneity, option C spontaneity and option D all of the above. Option D all of the above. So question number 1 is asking that कौन सा ऐसा कैरेक्टरिस्टिक है जो डिटरमाइन करता है, विच ऑफ द फॉलोइंग कैरेक्टरिस्टिक डिटरमाइन समवन हु अकॉर्डिंग टू द मैस्लो इज सेल्फ एक्चुअलाइज्ड. सो हियर आई हैव गिवन यू द ऑप्शन आल्सो, विच ऑफ द फॉलोइंग कैरेक्टरिस्टिक डिटरमाइन समवन हु अकॉर्डिंग टू मैस्लो इज सेल्फ एक्चुअलाइज्ड. इज इट क्रिएटिविटी, कॉन्फिडेंस, स्पॉन्टेनिटी और ऑल ऑफ द अदर. सो आंसर करेंगे बच्चों, व्हाट विल बी द आंसर? आई थिंक यू ऑल नो द आंसर दैट जो पर्सन सेल्फ एक्चुअलाइज्ड होता है उसके में कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं. सो ऑल ऑफ द अबव इज द आंसर. उनमें क्रिएटिविटी भी होता है, स्पॉन्टेनिटी भी होती है और
कॉन्फिडेंस भी होता है, उनमें क्रिएटिविटी भी होता है, स्पॉन्टेनिटी भी होती है और कॉन्फिडेंस होता है. ठीक है, सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज क्लियर, प्लीज नोट इट डाउन सो दैट आई मूव टू वॉट टू द सेकेंड क्वेश्चन. सेकेंड क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे. लाना इज फोकस्ड ऑन अचीवमेंट. लाना इज फोकस्ड ऑन achievement. Lana is focused on achievement and keen to do self-discipline. Focus on achievement, self-discipline and keen to do this duty. लाना जो है बहुत ही फोकस्ड है किन चीजों पे, टुवर्ड अचीवमेंट टुवर्ड सेल्फ डिसिप्लिन एंड कीन टू डू हिज ड्यूटी. ही वुड बी एक्सपेक्टेड टू स्कोर हाईली ऑन. लाना जो है उस बहुत ही फोकस्ड है, वो अचीवमेंट ओरिएंटेड बच्चा है, सेल्फ डिसिप्लिन उसमें खुद से है और अपनी ड्यूटी को कीनली करता है. तो आंसर क्वेश्चन इज ही वुड बी एक्सपेक्टेड टू स्कोर हाई ऑन, वो किस पे ज्यादा हाई है. ठीक है, चलिए ऑप्शन करते हैं. न्यूरो डिसिज्म, ऑप्शन बी एग्रीएबलनेस, कंसाइशनेस. व्हाट विल बी द ऑप्शन चिल्ड्रन, बताइए. लाना जो है बहुत ज़्यादा ही अचीवमेंट में है, सेल्फ डिसिप्लिन है, अपने ड्यूटी को लेके बहुत ही फॉलोवर है. सो उसमें क्या स्कोर हाई है, वो आंसर इज डी, कॉन्शियसनेस पे हाई है. ये आपका 5-फैक्टर मॉडल ऑफ पर्सनालिटी से क्वेश्चन है जिसमें ओशन की बात होती है. ओशन के सी ए है, ई ए है. तो अगर आपने उसको अच्छे से पढ़ा होगा तो आप इस क्वेश्चन का आंसर कर दोगे. ठीक है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए बच्चों. आई जस्ट होप आपने इसे नोट डाउन कर लिया होगा. सो आई रब द बोर्ड एंड राइट डाउन द क्वेश्चन नंबर 3. क्वेश्चन नंबर 3. सो
let's start discussing the question number 3. Move on to the next question, question number 3. Which of the following I hope it is visible to you all, is not one of the which of the following is not one of the which of the following is not one of the typical names dimensions in the five factor model of personality. If it is properly not visible, so I can detect it also. Which of the following is not one of the typical name assigned to the dimension in the five factor model of personality? Options are openness to experience, agreeableness, agreeableness, or next option is conscience. ठीक है, ये फोर ऑप्शंस हैं. साइकोपैथी, ओपननेस टू एक्सपीरियंस, कॉन्सेंशियसनेस, एग्रीएबलनेस. तो आपको इसमें बताना है कि इनमें से विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट वन ऑफ द टिपिकल नेम असाइंड टू द डायमेंशन ऑफ द फाइव फैक्टर मॉडल ऑफ पर्सनैलिटी. इनमें से फाइव फैक्टर सिंपल सरल क्वेश्चन करते तो आपको इनमें से बताना है विच आर नॉट द पार्ट ऑफ द ओशन, विच आर नॉट द पार्ट ऑफ द फाइव फैक्टर मॉडल ऑफ पर्सनैलिटी. सो ऑब्वियसली द आंसर इज साइकोपैथी, ये नहीं है उसका पार्ट. ओपननेस टू एक्सपीरियंस है, एग्रीबलनेस है, और कॉन्शियसनेस है. ये आप तभी सर्टिफिकेट कर पाएंगे जब आपको वो क्वेश्चन याद होंगे कि उनमें क्या क्या रहता है. राइट डाउन दिस क्वेश्चन एंड आंसर. नाउ राइट डाउन द नेक्स्ट क्वेश्चन. मूविंग टुवर्ड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. तो आई जस्ट होप चिल्ड्रेन कि आप ये क्वेश्चंस कवर कर लिए होंगे.
So up to question number 3 I had discussed with you. Question number 3 तक मैंने आप सभी से डिस्कस कर लिया है, ठीक है? Very good morning, children. So children, we are discussing the objective type question answer, and we have to proceed toward the next question. क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर रहे हैं स्टूडेंट फ्रॉम द चैप्टर सेकंड सेल्फ एंड पर्सनालिटी एंड थ्री क्वेश्चंस अराउंड आई थिंक अराउंड 3 क्वेश्चन आई हैड डिस्कस विद यू या आफ्टर द 3 क्वेश्चन आई हैड डिस्कस विद यू एंड आई टोल्ड यू आल्सो इन दिस वीडियो आई विल डिस्कस विद यू सम ऑफ द ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन फ्रॉम चैप्टर 1 आल्सो Okay, so be ready for practicing it. So moving to the next question, question number 4. Someone who feels as So, I am writing down the options also and you all will write down the questions with me. I hope the video is visible to you all properly. Someone who feels as though they are, someone who feels as though they are not. Someone who feels as though they are not living up to expectations. Someone who feels as though they are not living up to expectation would be described by Adler. Would be. Described by Adler as having would be described by Adler as having write down this question children in your copy. Someone who feels as though they are not living up to the expectation would be described by Adler as having. किसी को अगर ये लगता है कि वो अपने एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग नहीं रह रहा जैसा उसका एक्सपेक्टेशन है खुद को लेके, अगर किसी को ऐसा फील होता है कि वो अपने एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग वर्क नहीं कर रहा या उसके साथ उसकी लाइफ उसके एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग नहीं है, उसकी एक्सपेक्टेशन है कि वो बहुत से बड़े घर में रहे, आलीशान घर में रहे, कार्स हो, ठीक है, ऑल द फैसिलिटीज अवेलेबल हो, तो अगर कोई पर्सन या कोई और एक्सपेक्टेशन है उसके अकॉर्डिंग अगर कोई पर्सन नहीं रह पा रहा है तो उसको एडलर ने क्या कहा, उसके में क्या है, ऑप्शंस दे रहे हैं ए बी सी डी. Writing with me on. Okay, children, write down the options. Options A is low self-realization. Low self-realization. Second, an inferiority complex. Inferior
legs. C, low actualization. Low self actualization. And last fourth option is the option F. And Adlerian concept and Adlerian concept. ठीक है, ये options हैं बच्चों. Please note it down the options. These four options. I hope the screen is properly visible to you all. The first option is low self-realization. Second is an inferiority complex. क्या आंसर होगा चिल्ड्रन? आई होप आपने क्वेश्चन को नोट डाउन कर लिया. अब आप बताइए, जो पर्सन ये फील करता है कि अपने एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग लिविंग नहीं कर रहा है, उसको आप क्या डिस्क्राइब करेंगे? उनमें सेल्फ रियलाइजेशन यानी खुद की रियलाइजेशन कम है, एक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है यानी लो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन है, या ये एडलरियन कंसेप्ट है? व्हाट विल बी द आंसर? क्या है ये? सो द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स. ये एक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है. ठीक है, मूविंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5. आई होप आपने नोट डाउन कर लिया होगा. काफी टाइम मैंने आप लोगों को दे दिया था. For noting it down. और still अगर आपका छूटता है तो you will ask me in the classroom. Write down next. So now write down the next question. Question number 5. Question number 5. Preeti. It is the name of a girl, a person. Preeti is friendly. Preeti friendly hai. Bahut hi zyada. Always willing to help others. Always willing to help others. And Preeti is friendly, always willing to help others. And Preeti is friendly and always willing to help others. And I hope the screen is visible to you all. And compassionate. प्रीति जो है वो बहुत ही फ्रेंडली है और हमेशा अच्छा लगती है दूसरों की मदद करना और बहुत ही कंपैशनेट है. वी वुड एक्सपेक्ट प्रीति टू स्कोर हाईली ऑन. We would expect Preeti to score highly on हम लोग प्रीति से ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि प्रीति जो है वो किस चीज पे स्कोर हाई करेगी. एवरीबडी फर्स्ट ऑफ ऑल राइट डाउन द क्वेश्चन. Everyone write down the question first of all.
प्रीति इज फ्रेंडली एंड ऑलवेज, प्रीति जो है बहुत ही फ्रेंडली है और हम और बहुत ही ऑलवेज हेल्प टू अदर्स एंड कंपैशनेट है. हम प्रीति से क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो उसका स्कोर हाईएस्ट पे आएगा. ऑप्शंस आर ए एक्स्ट्रावर्जन, बी एग्रीएबलनेस, सी न्यूरोडिसिज्म, डी ओपननेस टू एक्सपीरियंस. ओपननेस टू एक्सपीरियंस, एक्स्ट्रावर्जन, न्यूरोडिसिज्म, एग्रीएबलनेस, ओपननेस टू एक्सपीरियंस. सो चिल्ड्रेन बताइए, प्रीति फ्रेंडली है, हमेशा मदद करती है, कंपैशनेट है. आप प्रीति से क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि वो किस चीज़ पे हाई होगा उसका स्कोर. वी वुड एक्सपेक्ट प्रीति टू स्कोर हाईली ऑन एग्रीबलनेस. आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज बी, एग्रीबलनेस. ठीक है, सो नाउ आई एम गोइंग टू रब द क्वेश्चन विद द होप आपने नोट डाउन कर लिया होगा. ओके, सो फाइव क्वेश्चन चिल्ड्रन वी हैव डिस्कस फ्रॉम द चैप्टर सेकेंड. नाउ द नेक्स्ट फाइव क्वेश्चन आई एम गोइंग टू डिस्कस फ्रॉम द चैप्टर वन. फर्स्ट, हु डेवलप्ड द कंसेप्ट ऑफ फाइव मॉडल. नाउ द क्वेश्चन नंबर सिक्स, हु डेवलप्ड द कंसेप्ट ऑफ, हु डेवलप्ड द कंसेप्ट ऑफ प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज. Who developed the concept of primary mental ability? Options are A. Jensen, B. Thurston, C. Gifford, कैटर. क्या आंसर करेंगे चिल्ड्रेन? थ्योरी ऑफ प्राइमरी मेंटल एबिलिटी किसने डेवलप की है? आपको आंसर मालूम है? सो द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज थर्स्टन. ठीक है, इफ इट इज डन सो आई हैव द होप. So around 6 question children we have discussed in the video. Okay, around 6 question. Question number 7. Write down the question. Ravi is seen as having a high emotional intelligence. He is most likely to high on options: analytical reasoning,
perceiving and monitoring, feeling, interacting with people, communication and language skill. What would be the answer? Ravi जो है बहुत ही high emotional intelligence है, तो being a high emotional intelligence वो और किस पे high होगा? Analytical reasoning में, perceiving and monitoring feeling में, interacting with people में, या communication और language में? So obviously the answer is perceiving and monitoring feeling. So here children, we have discussed some of the objective type question in this video from the chapter 1 and chapter 2. I hope it is clear to you. Agar phir bhi koi doubt reh jata hai, you will discuss in the classroom. Thank you so much children.